तो दोस्तों, आज की जो मेरा वीडियो का टॉपिक है वो हमारा उषा कंपनी के इंडक्शन कुकटॉप के ऊपर रहेगा। तो ये जो इंडक्शन कुकटॉप जो है, तो मैं आप लोगों को इस इंडक्शन कुकटॉप को पहले एक बार सप्लाई देकर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो इस इंडक्शन कुकटॉप में कौन सी एरर आ रहा है, तो मैं आप लोगों को इसको पहले कंफर्म करता हूँ। देखिए, तो मैं यहाँ पर सप्लाई दे रहा हूँ इंडक्शन कुकटॉप को। देखिए, तो इंडक्शन कुकटॉप से आपको किस तरह से साउंड आ रहा है इसका बता पहले। तो देखिए, यहाँ पर जो हमारा कूलिंग फैन से देखिए अजीब सी साउंड यहाँ पे निकल रहा है। तो इसमें जो मेरा प्रॉब्लम जो है वो हमारा देखिए, और भी एक प्रॉब्लम जो यहाँ पर देखिए, माइनस वाले की हमारा अच्छे से काम कर रहा है, लेकिन प्लस वाले जो किए देखिए ये हमारा बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। लेकिन हमारा जो साउंड ये कर रहा है, मतलब जैसे हमारा माइक्रोस्विच काम कर रहा है ऐसे साउंड कर रहा है। देखिए, तो पहले हम इस इंडक्शन कुकटॉप को पहले ओपन करेंगे। इसमें जो प्रॉब्लम जो मुझे दिख रहा है, ये जो हमारा कंट्रोल पैनल की प्रॉब्लम है। तो हम पहले इस चीज़ को कंफर्म करेंगे, जो मेरा इंडक्शन कुकटॉप जो है वो हमारा मेटल को सेंस कर रहा है या फिर नहीं। नहीं तो आपका जो ड्राइव सेक्शन की प्रॉब्लम होगा, तो आपको देखिए कस्टमर को मतलब पैसे की अमाउंट बताने से पहले आपको सारे चीज़ को पहले कंफर्म कर लेना। पावर सप्लाई की सेक्शन सही है, IGBT की ड्राइव सेक्शन वो भी सही होना चाहिए। आपको पहले इन सारे चीज़ को चेक कर लेना। तो मैं यहाँ पर देखिए मेटल को यहाँ पे रख रहा हूँ। देखिए, तो मेरा जो इंडक्शन कुकटॉप की जो हमारा ड्राइव सेक्शन है वो सही है या फिर ख़राब है, तो इसको हम पहले चेक करेंगे। देखिए, तो यहाँ पर जो मेरा सीरीज बाल पे देखिए यहाँ पर ब्लो कर रहा है। तो मतलब जो हमारा इंडक्शन कुकटॉप जो है वो हमारा मेटल को यहाँ पे सेंस कर रहा है, देख पा रहे होंगे। तो इसमें जो मेरा प्रॉब्लम जो मुझे देखने को मिल रहा है, तो मैं आप लोगों को इसको ओपन करके भी दिखाऊंगा। इसमें जो माइक्रो स्विच लगा हुआ है, इसके जो प्लस वाले माइक्रो स्विच जो है वो हमारा ख़राब है, लेकिन माइनस वाले जो है हमारा सही है। तो इसमें प्रॉब्लम जो मुझे दिख रहा है, माइक्रो स्विच ख़राब है और इसका जो कूलिंग फैन है इसको हम रिप्लेस करेंगे। तो मैं आप लोगों को इसको ओपन करके दिखाऊंगा। तो देखिए, मेरा जो इंडक्शन कुकटॉप की जो कूलिंग फैन है, कोई बार ऐसा था जो इसमें कार्बन जमने के कारण से जो कूलिंग फैन वो ख़राब होता है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए, ये वाले जो कूलिंग फैन है वो हमारा पूरी देखिए यहाँ पे साफ पड़ा हुआ है। देखिए, जो ये जो कूलिंग फैन है इसकी ये कूलिंग फैन हमारा ख़राब हो चुका है। तो इस साउंड को मतलब आपको दूर करने के लिए ये जो कूलिंग फैन है इसको आपको चेंज करना ही पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर इसकी जगह में दूसरे कूलिंग फैन लगाऊंगा और इसका साउंड मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। और दूसरा जो प्रॉब्लम जो है वो मेरा कंट्रोल पैनल में प्रॉब्लम, तो इस वाले माइक्रोस्विच को मैं चेंज करके भी आप लोगों को दिखाऊंगा। तो पहले हम यहाँ पे कूलिंग फैन को हम चेंज कर देंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पे कूलिंग फैन को यहाँ पे बाहर निकाल लिया। तो इसका कनेक्टर को भी मैं बाहर निकाल देता हूँ। देखिए, तो इसकी जगह में देखिए यहाँ पर ये वाले जो नए कूलिंग फैन आप देख पा रहे होंगे, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे। देखिए, तो यहाँ पर मैं इस कूलिंग फैन को आप लोगों को दिखा, इसका जो स्क्रू है इसको लगाऊंगा और मैं आप लोगों को इसको चला को दिखाऊंगा। तो देखिए, यहाँ पर जो हमारा कूलिंग फैन में जो हमारा कनेक्टर यहाँ पे लगा हुआ है जो फैन लगाने के लिए, तो ये वाले कनेक्टर से साथ ये वाला हमारा अटैच नहीं हो रहा है। तो मैं यहाँ पर जो प्लास्टिक की जो कनेक्टर था मैंने इसको बाहर निकाल दिया। अब यहाँ पर डायरेक्टली यहाँ पे मैं कूलिंग फैन की जो पिन है इसको मैं यहाँ पे बैठाऊंगा। तो ये वाली साइड हमारा प्लस से, देखिए मैं प्लस में रेड को लगाता हूँ। देखिए, अब यहाँ पर मैं सप्लाई देके आप लोगों को दिखाता हूँ जो मेरा कूलिंग फैन है वो हमारा रन कर रहा है या फिर नहीं, तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो देखिए, मैं यहाँ पर सप्लाई दे रहा हूँ, तो मेरा जो कूलिंग फैन है वो हमारा रन कर रहा है। अब यहाँ पर जो मेरा दूसरा जो प्रॉब्लम जो है वो हमारा कंट्रोल पैनल में जो हमारा प्लस वाली जो की है वो हमारा काम नहीं कर रहा है। तो इसको हम पहले इसकी को चेक करेंगे, इसके बाद हम इसको इंडक्शन कुकटॉप को पूरा फिट करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। कि मैंने यहाँ पे कंट्रोल पैनल की जो माइक्रो स्विच था, जो हमारा प्लस वाले जो माइक्रो स्विच था वो हमारा ख़राब था। मैंने इसको लगाने के बाद अब यहाँ पर मैं ऑन वाले बटन में प्रेस कर रहा हूँ। देखिए, ऑन कर रहा हूँ तो हमारा इंडक्शन जो है वो ऑन हो रहा है। देखिए, मैं यहाँ पे माइनस कर रहा हूँ तो माइनस वाली जो हमारा पहले से ही सही था, तो यहाँ पर प्लस वाली जो की है वो हमारा काम नहीं कर रहा था, तो मैं यहाँ पर प्लस कर रहा हूँ। देखिए, तो आपने देखा जो मेरा इंडक्शन कुकटॉप की जो प्लस वाली की वो भी हमारा काम कर रहा है। तो मतलब जो हमारा इंडक्शन कुकटॉप में जो मेन प्रॉब्लम था वो हमारा कूलिंग फैन ख़राब था और माइक्रो स्विच ख़राब था। तो इन दोनों चीज़ को चेंज करने के कंपोनेंट को चेंज करने के बाद मेरा जो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो चुका है।